एक दिन एक मुर्गे ने सोचा, मैं हर सुबह सबको उठाता हूँ, पर मुझे कौन उठाता है? तो उसने डिसाइड किया, कल से मैं भी अलार्म लगाकर उठूंगा। अगली सुबह अलार्म बजा। मुर्गा उठकर बोला, क्या बकवास आवाज है, मेरा कुकड़ुकू ही बेस्ट था। उसने अलार्म उठाकर फेंक दिया। अब से सिर्फ मेरी आवाज चलेगी। और जंगल के सब एनिमल्स हंस हंस के गिर गए। अलार्म भी डर गया मुर्गे से।